आर्मी चीफ चंद्रशेखर आज़ाद ने 2020 में आज़ाद समाज पार्टी काशीराम का निर्माण किया। इसके पीछे की कई वजह थी। इसमें से एक वजह ये थी कि जब चंद्रशेखर आज़ाद पर NSA लगा तो उनका किसी भी संगठन या पार्टी ने साथ नहीं दिया। उल्टा बहन जी कुमारी मायावती ने यह बोल दिया कि ऐसे लोगों को जेल में डालना चाहिए जो युवाओं पर मुकदमे लड़ाता है। उसके बाद ही एक और कारण ये था कि जब चंद्रशेखर आज़ाद यानी भीम आर्मी के लोग पहुंचते थे थाना में पीड़ित परिवार की मदद करने, तो उन्हें जबरन जेल में डाल दिया जाता था। उसके बाद उन्हें एहसास हुआ कि अपनी पार्टी बनानी पड़ेगी। इसी कारण ही चंद्रशेखर ने आज़ाद समाज पार्टी बनाई और 2024 में ही पहला यानी कि नगीना सांसद खुद बनकर अपने इस पार्टी को मजबूत कर डाला। और इसी कारण ही चंद्रशेखर आज़ाद ने अब हो रहे 2024 में चुनाव में हरियाणा उपचुनाव में 20 सीटों पर आज़ाद समाज पार्टी के दमदार प्रत्याशी उतार दिए हैं। इसी बीच माननीय सांसद चंद्रशेखर आज़ाद पहुंचे थे हरियाणा की सोहाना विधानसभा में रोड शो। चंद्रशेखर आज़ाद अपने प्रत्याशी विनेश गुज्जर जी के समर्थन में, आप भी देखें रोड शो कितना भयानक था, जिसे देखकर कांग्रेस और भाजपा की रूह कांप जाएगी। आप भी देखें वीडियो।